ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦੈਰੀਸਾ ਟੀਵੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸੰਦੀਪ ਸ਼ਰਮਾ ਸੋ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਅੱਜ ਦੂਸਰਾ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਪੰਜਾਬ ਭਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਕੂਲਾਂ ਯਾਨੀ ਕਿ 20,000 ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਅੱਜ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹਾਂ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਆ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਦੁਆਰਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਇੱਕ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 19 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਗ ਲਿੱਤਾ ਅਤੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਹੀ ਸਰਕਾਰੀ ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਮਲਟੀਪਰਪਜ਼ ਸਕੂਲ ਹੈ ਰੇਖੀ ਚੌਂਕ ਦੇ ਕੋਲ ਜਿੱਥੇ ਵੈਲਕਮ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬੜਾ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿਰਸੇ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਕਲਾਕਾਰੀ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਉੱਥੇ ਵੈਲਕਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਬਕਾਇਦਾ ਪਿੱਛੇ ਤਸਵੀਰਾਂ 'ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਕਿੱਦਾਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਬਕਾਇਦਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬਰੀਕੀ ਨਾਲ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਵੈਲਕਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਕਾਊਟ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਰ ਉਸ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਉਹ ਪੇਰੈਂਟ ਜਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਆਵੇ ਖਾਸ ਕਰ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ 'ਚ ਆ ਕੇ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਵੈਲਕਮ ਜਿਹੜਾ ਬੜੇ ਉਸ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਜਿੱਦਾਂ ਮਹਿਮਾਨ ਆਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਸਦਾ ਇਹੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਇਹੀ ਉਪਰਾਲਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਆਉਣਗੇ ਉਹਦਾ ਵੈਲਕਮ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਹੈ ਮਲਟੀਪਰਪਜ਼ ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਹੈ ਔਰ ਰੇਖੀ ਚੌਂਕ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਆ ਅੱਜ ਮੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਪੀਟੀਐਮ ਹੈਗਾ ਇਹ ਸੈਕਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ ਹੈ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਦੁਆਰਾ ਇਹ ਅੱਜ ਸਪੈਸ਼ਲ ਯਾਨੀ ਕਿ ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਅੱਜ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੰਤਰੀ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਇਸ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਦਾ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਗੇ ਤਾਂ ਹਰ ਉਸ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਟੀਚਰਾਂ ਨਾਲ ਇੰਟਰੈਕਸ਼ਨ ਕਰਨਗੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਫੀਡਬੈਕ ਲੈਣਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀਚਰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਆ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸੁਵਿਧਾਵਾਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਆਖੀ ਸੀ ਸੋ ਮਲਟੀਪਰਪਜ਼ ਸਕੂਲ ਹੈ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦਾ ਰੇਖੀ ਚੌਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਉਹ ਤਮਾਮ ਪੇਰੈਂਟਸ ਬੈਠੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕਿੰਡ ਯਾਨੀ ਕਿ ਦੂਸਰਾ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਤਕਰੀਬਨ 19 ਲੱਖ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਜਿਹੜੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਗ ਲਿੱਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਉਸੇ ਦੌਰਾਨ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਨੇ ਇੱਕ ਨਿਰਣੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਸਾਲ ਇੱਕ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਹੋਊਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਹੋਈ ਸੀ ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਕਾਫੀ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਉਹ ਮੱਲਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਡਰਦੇ ਸੀ ਆਪਣੇ ਟੀਚਰਾਂ ਕੋਲ ਵੀ ਡਰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਦੋਂ ਟੀਚਰ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤੇ ਭਾਵੁਕ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਰ ਵੀ ਮਨ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਟੀਚਰ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਹਿ ਦੇਣ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ 'ਚ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਝਿੜਕ ਪੈਣੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਨੇ ਸਾਰੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਟੀਚਰਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਉਸ ਫੀਡਬੈਕ ਦੇਣ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾੜਾ ਅਸਰ ਨਾ ਪਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਫੀਡਬੈਕ ਦੇਣ ਕਿ ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਸਬਜੈਕਟ 'ਚ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਾਓ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਹੋਰ ਵਧੀਆ ਨੰਬਰ ਲੈ ਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਆਪਣੇ ਕਲਾਸ 'ਚੋਂ ਬਾਕੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨਾਲੋਂ ਮੱਲਾਂ ਮਾਰਨ ਲੱਗੀ ਅੱਵਲ ਆਉਣ ਸੋ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਸਭ ਮੈਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਬੈਠੇ ਆ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ ਪੱਲਵੀ ਕਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਮਲਟੀਪਰਪਜ਼ ਸੀਨੀਅਰ ਸੈਕੰਡਰੀ ਸਕੂਲ ਕਿੰਨੀ ਕਲਾਸ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ +1 ਸੀ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਜ ਮੈਗਾ ਪੀਟੀਐਮ ਹੈਗੀ ਹੈ ਯੈਸ ਸਰ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਟੈਂਡ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨੋ ਸਰ ਇਸ ਸਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯੈਸ ਸਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਈ ਮੈਗਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਤਲਬ ਰਿਜ਼ਲਟ ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆਇਆ ਅਤੇ ਟੀਚਰਸ ਵੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਕਿ ਮਤਲਬ ਬੱਚੇ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਟੀਚਰਸ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਜੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਟੀਚਰਸ ਉਹਦਾ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਅਤੇ ਮਤਲਬ ਜੇ ਕੋਈ ਘਰ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਟੀਚਰ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖਦੇ ਆ ਕਦੀ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨਿੱਜੀ ਦੂਜੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸਕੂਲ ਨੇ ਬੱਚੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਘੱਟ ਸ਼ਹਿਰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਸਰਕਾਰੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਖਰਚਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਸਰ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੈ ਯੈਸ ਸਰ ਅੱਛਾ ਕਦੀ ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਟੀਚਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਝਿੜਕਿਆ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਨੰਬਰ ਘੱਟ ਹੈ ਮੈਂ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੀਟੀਐਮ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਸਰ ਅਤੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆਉਂਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਟੀਚਰਸ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਕਿਸਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਬੱਚਾ ਅੱਜ ਮੈਗਾ ਪੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਮੈਗਾ ਜਿਹੜੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਮੀਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਹਰ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ
पहला भी आई है मैं, दो बार पहला भी आ गई है पेरेंट्स मीटिंग में, बहुत अच्छा है। मैं तो प्राइवेट तो भी ज़्यादा अच्छा स्कूल लग गया, बहुत अच्छा। कभी है तो नहीं टीचर ने शिकायत की? नहीं नहीं, कोई शिकायत नहीं बच्चा नहीं, बल्कि अपने आप ही पूछते रहेंगे, बेटा तुम्हें कोई अगर दिक्कत है, कोई परेशानी है, कोई भी चीज़ है तो सानू कहो, माँ बाप को परेशान नहीं करना, सानू कहो। ऐसा कभी लग्या भी अज तो 3 साल पहला पिछले तो बच्चे घट पढ़ते थे, हूँ ज़्यादा पढ़न लग पे और काफ़ी नंबर भी वधिया आने लग पे? बाहर तो सारे ही कहते सीगे पहला कि भाई इदा होंगे, लेकिन जब अंदर आओ ना फिर पता लगता पढ़ाई का, पढ़ाई की वैल्यू बहुत है इतने, मैडम बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छी तरीके हैं, कि अपने माँ बाप नाल, हाँ माँ बाप तो भी ज़्यादा बच्चों बहुत अच्छी, हरेक नैतिक शिक्षा भी अच्छी तरीके समझाते, हरेक चीज़ पढ़ाई भी बहुत अच्छी। तो मैं होर भी जो पेरेंट्स आए स्टूडेंट्स बैठे हुए उन्होंने भी मैं गल करने की कोशिश करना, की नाम बेटा? मेरा नाम जक्ष है, मैं प्लस वन सी। किस तरह अज मेगा पीटीएम है, अपने पेरेंट्स भी ना लैके आओ, पहला भी कभी लैके आए थे? नहीं, इसी साल लैके आए। हाँ जी, किस तरह लग रहा है, शिकायत है या वधिया नंबर आए भी टीचर वधिया कुछ गल करन के? हले रिजल्ट आना है तो वधिया लग रहा है। हाँ जी, कभी मन च आया नहीं भी मम्मी लैके जाऊँगा, पापा लैके जाऊँगा, कोई शिकायत ना कर देनी, कभी मन च वहम करता नहीं बैठा? नहीं नहीं, वधिया लगे। हाँ जी भाजी, किदा लग रहा है मेगा पीटीएम है बच्चों आके स्कूल, इस तरह खास सरकारी स्कूलों का की इस तरह माहौल की है? माहौल तो बहुत बढ़िया है, काफ़ी दिन से मैं लगा कर यहाँ पढ़ रहा है तो ठीक ही है, कोई शिकायत नहीं है मेरा। अच्छा पढ़ाई हो रही है? हाँ, कोई एक्स्ट्रा ट्यूशन रखने की जरूरत नहीं कभी? नहीं नहीं नहीं, कभी ठीक है। की नाम बड़ा? दीक्षा। किन्नी क्लास पढ़ते हो? 11th C। 11, अच्छा। पहला जो इतने आना सी मेगा पीटीएम से अपने माता पिता ने दसिया से कल दिन थोड़े नाल जाना? हाँ जी। ते मन च कोई डर तो नहीं बैठा भी शिकायत ना टीचर करना? नहीं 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 है, नहीं। अच्छा लगता सी क्योंकि पढ़ाई वधी है तां करके। हाँ जी। किदा लगे जी तुहानूं अज मिल? बहुत अच्छा लगे। अगे भी कभी आए सी स्कूल दे? नहीं, मैं अज पहली बार आई हूँ। पहली बार आए हो? हाँ जी। ते ए तां नहीं किया भी आने वाला जरूरी लाज़मी? नहीं नहीं नहीं। ते लग रहा भी सरकार वधिया काम कर रही पंजाब दा? हाँ जी हाँ जी, बहुत वधिया काम कर रही है। कोई इधर शिकायत तां नहीं स्कूल दे विच? नहीं जी, कोई शिकायत नहीं की, पूरी तरह अच्छी पढ़ाई। हाँ जी। सो ए एस पंजाब दे मुख्यमंत्री यानी कि भगवंत मान सरकार द्वारा वो सरकारी स्कूलों की पढ़ाई का जिहड़ी गल आखी गई सी वो इन बिन पूरी हो रही है। ताडे सामने सरकारी स्कूलों के विद्यार्थी तो उन्होंने मापे खुद अपने उस सरकारी स्कूलों के जिहड़े एक्सपीरियंस है वो सामने बयान करते हैं। पढ़ाई सब तो नंबर वन ते पढ़ाई, पढ़ाई सब तो वधिया हो रही है, इस दे नाल ही जिहड़ा बच्चों का खास करके फीडबैक लेना हुंदा, फीडबैक बिल्कुल बराबर और पॉजिटिव दे रहे हैं क्योंकि बच्चे खुश होकर इस मेगा पीटीएम का हिस्सा बन रहे हैं, नाल पेरेंट्स लेके आए, कोई मन च डर नहीं भी कोई साडा टीचर कोई इदा नहीं शिकायत करेगा, लेकिन पॉजिटिव जिहड़ी फीडबैक सब टीचरों वल मिलती है। इस तरह मैं स्कूल का ही प्रिंसीपल बराड़ साहब बड़े, बराड़ साहब किस्सा देख रहे हो, पंजाब सरकार का एक बहुत बड़ा उपराला है और खास करके मेगा पीटीएम सैकेंड मेगा पीटीएम है, खास करके अगर बच्चों की गल करी तो इस तो ज़्यादा बच्चों के जेडे पेरेंट्स है उस काफ़ी जोश जज्बा दिखा गया भी इस मेगा पीटीएम जाना ही जाना, किस तरह देखते फिर? पहला तो मैं तुम्हें वेलकम करदा गवर्नमेंट सीनियर सैकेंडरी स्कूल मल्टीपर्पज के साडे कोल आए हो, बहुत वधिया गल है। ये जिहड़ी मेगा जिहड़ी पेरेंट्स टीचर मीटिंग हुंदी है ये साडी इस साल की सैकेंड मेगा पेरेंट टीचर मीटिंग है, तो ये तुम आप देखिया खुद बच्चों नाल भी तुम गल की, पेरेंट्स नाल भी गल की है, जो मैं देखदा सवेर तो लैके तो इन्ना क पेरेंट्स का उत्साह और जेडे बच्चे अपने टीरेंट पे अपने पेरेंट्स नू टीचर नाल मिला भी रहे हैं, पेरेंट्स टीचर नाल गलबात कर रहे ते टीचर है जेडे पेरेंट्स नाल गलबात कर रहे, आपस दे विच जेडी इन्हां दी इंटरैक्शन है एक जेड़ा इन्हां दे विच ब्रिज बनता, बच्चे नू भी यह महसूस हुंदा, पेरेंट्स नू भी यह महसूस हुंदा भी हाँ एक वधिया माहौल च मेरा बच्चा जेड़ा इत्थे पढ़ रहा भी, जो विश्वास वो पेरेंट्स ने साडे ते टीचरां ते करके सानू ये बच्चे सौंपे है, साडा भी इहदे च टैसट हुंदा कि असीं उह विश्वास ते खरे उतरे कि नहीं उतरे, और सानू इस गल दी जदों मैं पेरेंट्स नू मिलदा पेरेंट्स दे व्यूज़ देखदा इन्ने अच्छे व्यूज़ आ रहे हैं तो सानू अपने आप च एक तसली हुंदी है भी जिस परपज़ लई सानू ये बच्चे सौंपे गए आ भी इन्हां नू असीं बहुत वधिया अच्छे इंसान बनाउणा, इन्हां नू अपनी जिंदगी च कामयाब करन लई, इन्हां नू स्थापित करन लई, इन्हां नू वधिया बनाउणा और सोसाइटी नू असीं मतलब वधिया ह्यूमन बीइंग देना, सानू अपने आप ते माण हुंदा भी असीं उहदे च आप जे आप च असीं कामयाब हो रहे हैं। ये सारे कासे दे विच
जिन्ना भी है जो कुछ साडे स्कूल की प्रोसैसिंग चलती है जां असीं पढ़ाउने आ जां पेरेंट टीचर मीटिंग होंदी है इहदे पिछे जो पंजाब सरकार दा उपराला पंजाब सरकार वल्लों जो सानूं मिली हुई कोआपरेशन वो चाहे साडे मुख्यमंत्री साहब होण चाहे साडे सिक्ख्या मंत्री साहब होण चाहे साडे डीओ साहिबान साडे अफीसर होण जां लोकल लैवल ते लोकल चुने हुए इत्थों दे नुमाइंदे ने जां सानूं मार्केट दे विचों वी जिन्नी सानूं कोआपरेशन मिलदी है वो सानू लगता वो भी जे असी वधिया कम कर रहे तो सानू तां ही मिल रही है ते साडे तो आस भी समाज यही करता कि असी ये जो सानू ड्यूटी सौंपी गई है बीइंग ए टीचर बीइंग ए स्कूल चाहे मैं प्रिंसीपल हाँ चाहे मेरे सारे अध्यापक साथी ने असी सारे दे सारे अपने वालों पूरी कोशिश कर रहे हैं कि असी इन्हां बच्चों के लिए जिन्ना वध तो वध असी इन्हां दा विकास कर सकीए असी आपदे वालों पूरी कोशिश कर रहे हैं। सो ये सन सरकारी सीनियर सैकेंडरी स्कूल मल्टीपर्पज़ रेखी चौंक के प्रिंसीपल सुखमिंदर बराड़ जी दस दी कि कितने आके पंजाब सरकार जिहड़ा सब तो वड्डा उपराला सी जिहड़ा खास करके बच्चों के और पेरेंट्स के विच और टीचर के विचकार आपस जी इंट्रैक्शन जी होगी तो कितने कितने आके आने वाले जोड़े फाइनल एग्जाम होंगे बच्चों चाहे वह टेंथ हो प्लस वन लेकिन कितने कितने सिक्स क्लास तो लैके प्लस टू तक जिन्हें भी विद्यार्थी इस स्कूल के है खास करके उन्होंने जी अज पेरेंट्स जी मेगा पीटीएम के काफ़ी उत्साह देखा गया तो टीचर भी मेरे मौजूद है। मैं गलबात करने की कोशिश करूँगा कि मैडम अज कोई इदा दे पेरेंट्स ने तुहानू कोई गल की भी किसी अपने स्टूडेंट बारे भी घर नहीं पढ़ता घर नहीं पढ़ती भी खेलती है मोबाइल देखती कोई इदा दी गल की पेरेंट्स ने? नहीं जी बिल्कुल नहीं। पेरेंट्स बहुत खुश है गे स्कूल दे सारे प्रबंध तो टीचर्स तो खास तौर पर कि तुहानू बहुत अच्छी असी गाइडेंस टीचर्स दे रहे हैं तो सारे ही सानू बहुत थैंक्स भी करके जा रहे हैं कि साडे बच्चे बहुत वधिया पढ़ रहे हैं। इदा का कोई भी नैगेटिव पॉइंट हले तिकर आया नहीं है। पेरेंट्स बहुत खुश है। गल आम खास जो बच्चे साढ़े वड्डे स्कूलों निजी स्कूलों जाते हैं धारणा अपने लोगों की होंगी यार मेरे बच्चे वड्डे स्कूल प्राइवेट निजी स्कूल पढ़ते हैं तो मैं भी उन्होंने देख के अपना बच्चा निजी स्कूल पावं चाहे मेरा घर का खर्चा आर्थिक बहुत ज़्यादा पै जाए तो वो जोड़े निजी स्कूल वाले होंगे वो ज़्यादातर ट्यूशन वाल काफ़ी बच्चों को प्रैशराइज भी करते हैं। लग रहा भी हूँ सरकारी स्कूलों जोड़ा स्कूल ऑफ एमिनस की जी पंजाब के मुख्यमंत्री ने गल की बिल्कुल हर स्कूल हूँ एमिनस ही बनता जा रहा। हाँ जी बिल्कुल सही गल है भी पेरेंट्स बिल्कुल भी इस हक नहीं है कि निजी स्कूलों च बच्चों भेजा जाए क्योंकि सरकारी स्कूलों ही यहोजी फैसिलिटीज़ दित्तियां जा रही हैं जिवें स्कूल ऑफ एमिनेंस है और अपना मल्टीपर्पज़ स्कूल भी है जेड़ा बहुत पेरेंट्स खुश होकर जा रहे हैं कि उन्होंने स्कूल टेंथ तक प्राइवेट बच्चे ही पढ़ रहे थे पर वो कह रहे सानू इत्थे भी आके कोई यहोजी गल ही नहीं लग रही ज़्यादा वधिया लग रहा भी टीचर्स ज़्यादा रिस्पोंसिबल है और ज़्यादा बच्चों की टेक केयर कर रहे हैं। इदा दे मेगा पीटीएम ना करन ना इंट्रैक्शन होना टीचर्स ते पेरेंट्स ना हुण आने वाले फाइनल एग्जाम दे विच जिहड़े तुहाडे स्कूल दे विद्यार्थी काफ़ी हुण वधिया नंबर लैके वड्डियां मल्लां मार के हुण वड्डे अफसर बन सकदे। हाँ जी सर बिल्कुल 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 सही है कि मेगा पीटीएम दे थ्रू पेरेंट्स और टीचर दे विच जिहड़ा गैप सीगा वो बिल्कुल घटदा जा रहा और पेरेंट्स बच्चों के सानू निजी लैवल पर आके हर प्रॉब्लम शेयर करते हैं उहदे नाल की होएगा कि उन्होंने स्टडी बहुत वधिया फर्क पेगा तो वो अच्छे ही असी तो उन्होंने गाइड कर रहे हैं कि तुसी आई आई टी एडमिशन लैनी है कि अपने को सर मेरे 91% वाला बच्चा भी बैठा कि वो आई आई टी जाएगा उन्होंने पेरेंट्स बहुत खुश है इतने अपने बच्चे भेज के। सो तुम दस दिए पंजाब सरकार द्वारा अज पंजाब के सारे सरकारी स्कूलों के दूसरा मेगा पीटीएम जो अज आयोजन किया गया तकरीबन पंजाब के 20,000 तो उपर उन्हकारी स्कूलों के मतलब कि छेवीं क्लास तो लैके प्लस टू तक विद्यार्थियों के सारे एक मेगा पीटीएम का आयोजन किया जिते स्कूल पढ़ते विद्यार्थी तो विद्यार्थियों के मापियां एक टीचर तो खास करके स्कूल के उन्होंने प्रिंसीपल ना एक इंट्रैक्शन होगी ताकि फीडबैक लिता जाऊगा बच्चे किस तरह पढ़ते हैं और अगर कुछ माड़ी मोटी उन्हें बच्चे की स्टडी में कोई प्रॉब्लम हैगी उन्होंने इस तरह हल करके उन्होंने जल्दी आने वाले फाइनल पेपर वास्ते उन्होंने बिल्कुल तैयार बार तैयार किया जाए ताकि वो आने वाले समय च अपने सारे पेपर में अव्वल आके अपने उस एम नू पूरा करन ताकि कितने आके पंजाब दे देश दुनिया की हर खबर सबसे पहले देखने के लिए फॉलो करें दैनिक सवेरा टीवी यूट्यूब फेसबुक इंस्टाग्राम एक्स और व्हाट्सएप चैनल पर।